चलो भाई नहीं देखो अपने तो क्या कर। जो मेरे घर के बराबर में खंडर पड़ा है, तो मैं आपको दिखाना वाला हूँ कि इस घर में ना रात में जब सो रहा था ना, पर तो अलग ही आवाज़ आ रही थी, तो मैं इसलिए आज सोच रहा था मैं आज पब्लिक को दिखा दूँ। और चलते हैं। तो ऐसे आपको दिखाने वाला हूँ कि इसमें पहले भी कुछ कांड हो चुके हैं, इसलिए तो ये खंडर है। इसके पहले आप पहले देख सकते हैं, पहले देख भाई इधर भी देख सकते हैं आप, इधर भी देख सकते हैं आप। तो ये खंडर है, आप देख सकते हैं जाले पाले लगे पड़े हैं। तो इसकी पूरी पूरी की पूरी वीडियो दिखाऊंगा तुम्हें फास्ट से। अब इस टाइम थोड़ा वैसे दिखाने जा रहा है, इसके अंदर है भी है ना वैसे जी। तो गाइस इसके अंदर अलग ही सिस्टम है, पता नहीं क्यों हो गया है। मैं आज आता हूँ उसे देखने, भगवान की कृपा से मुझे ये चीज़ ना दिए जो मैं सोचता हूँ। तो आप देख सकते हैं, निगाह मार सकते हैं ऊपर, ये अलग ही सिस्टम है। अब कई साल हो गए इस घर को बंद। यहाँ तो बहुत हवा आती है इस जगह से। मैं इसलिए आज मुझे से कहता था और मेरे घर में बच्चा बता दी क्या ठीक है क्या निगाह मारते हो क्या तो बताना कि यहाँ पर आपको बताना कि ये चीज़ सही है या गलत। तो देख सकते हो आप वैसे मुझे लगता नहीं, मैं इन चीज़ों पर विश्वास तो मानता नहीं, तुम्हें पता ही है। तो भाई पता नहीं मुझे ऐसा लगा कि मेरे सामने कोई खड़ा है। अबे साले पता नहीं क्या था, मैं तो ईमानदार ना, फिर भी लग रहा था मेरे को। मैं पूरा डर गया था, पता नहीं क्या चीज़ है ये। भाई मैं तो जा रहा हूँ, मैं ऐसे पहले देख लूँ आगे 2-3 कमरे और देखता हूँ, उसके बाद में और तो भाई तुम्हें दिखाता हूँ। तो भाई इस वाले कमरे में मैं देख लिया, अब इसमें देखता हूँ मैं, पता नहीं क्या सिस्टम है। आज मैं देखने आई, मैं देखता नहीं आज, और दिखाता हूँ। और ये खंडर है, कई साल हो गए थे पड़े पड़े, कभी समय हो गया। ऐसा खंडर पंडर दिख है ना, तो कभी भी भूल कर जाना मत, क्योंकि क्या तो तुम्हारे संग और तुम चले गए अगर, क्या तो कुछ नहीं पता, क्या तो तुम्हारे संग गलत हो सकता है, क्या तो कुछ जो तुमने देखा है वीडियो के पीछे कुछ, क्या पता नहीं क्या था वो चला हुआ अबे था, क्या साले था सब मिल गया। तो इसलिए कह रहा हूँ आज के बाद कभी भी कहीं खंडर पंडर देखा तो जाना मत, बोली गलती मत करना, ठीक है। यही कहना चाह रहा हूँ मैं।